ये होल के अंदर एक ठो पाइप है जो इसके अंदर है। ये दोनों पाइप में टकराता है जब कोई भी साउंड नहीं है, कोई भी साउंड नहीं है। गुड आफ्टरनून एवरीवन। सो आज का जो वीडियो बनने वाला है वो एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम के ऊपर बनने वाला है, जो कि हर एक अपाची ओनर को एक ना एक दिन आ ही जाता है। सो ये बहुत बड़ा प्रॉब्लम है। जो अपाची ओनर है उसको पता होगा, ये मतलब एक बहुत ही बड़ा प्रॉब्लम है। अभी तो रिसेंट में जो बाइक आ रहा है वो सब में ये प्रॉब्लम नहीं आ रहा है। जो BS4 था और BS3 में तो हर एक बाइक में होगा वो प्रॉब्लम, और BS6 का भी कुछ गाड़ी में था, अभी सॉल्व कर दिया है। सो ये जो प्रॉब्लम है ये बहुत बेहुदा प्रॉब्लम है, एकदम बहुत बेहुदा। मतलब इसका इतने दिन से मैं गाड़ी को यूज़ कर रहा था, इसका कोई परमानेंट सॉल्यूशन मेरे को नहीं मिल रहा था। और उसका एग्जॉस्ट चेंज करने जाऊँ तो एग्जॉस्ट का प्राइस आ जाता है तकरीबन 12,000 रुपया, 12,000 रुपीज़। सो उतना से तो एक साइलेंसर चेंज करना मतलब कोई मतलब नहीं बनता है। और TVS इसको फ्री में चेंज करके दे देता है, पर हम लोगों ने क्या किया था, मेरे ग्रुप में और भी एक दो बाइक है, तो हम लोग क्या किया था, इसमें खुद से थोड़ा एक्सपेरिमेंट कर लिया था, तो इसीलिए साइलेंसर रिप्लेस नहीं हुआ। तो इसका मैं इतना दिन से परमानेंट सॉल्यूशन एक तो ढूंढ रहा था, जो आज मेरे को वो मिल गया परमानेंट सॉल्यूशन। सो उसी के ऊपर आज वीडियो है। आप लोगों का भी ये प्रॉब्लम बहुत आता होगा, आप भी अपाची ओनर है तो आप भी ये करवा सकते हैं। इसका परमानेंट सॉल्यूशन है और एकदम सॉल्व हो जाएगा। सो इसी के ऊपर है, चलिए वीडियो बनाते हैं, देखते हैं क्या होता है नहीं होता है। सो हे गाइस, वेलकम टू माय फ्रेश ब्लॉग। आप देख रहे हैं मोटो व्लॉगर SD। सो चलिए शुरू करते हैं, डायरेक्ट मिलते हैं क्रेजी कस्टम में। वहाँ पर जाके साइलेंसर को खोलते हैं, खोल के हम उसको लेके जाते हैं, उसका सॉल्यूशन करते हैं। सो चलिए। सो मैं आ चुका हूँ क्रेजी कस्टम में। आज का जो पहला काम था वो करवाने के लिए, तो अभी साइलेंसर को खोला जा रहा है। इसके बाद वेल्डर के पास जाता हूँ। साइलेंसर अभी देखिए खुल गया है पूरा यहाँ पर अटक रहा है कहीं पर। तो चलिए डायरेक्ट वेल्डर के पास मिलते हैं, इसको गैस वेल्ड कराते हैं अच्छे से। इसका जो साउंड है उसको बंद कराते हैं। तो यहाँ पर आप लोगों को वेल्डिंग करना है। ये जो आप देख पा रहे हैं, ये होल के अंदर एक ठो पाइप है जो इसके अंदर है। ये दोनों पाइप में टकराता है, जब साइलेंसर जब गर्म हो जाता है तब ये दो पाइप आपस में टकराता है और वो साउंड क्रिएट करता है। इसीलिए साइलेंसर में इतना साउंड है। तो आप लोग जो भी जाइएगा वेल्डर के पास जाके बोलिएगा ये दोनों पाइप को एक साथ में वेल्ड कर दे अच्छे से। और वेल्डर ऐसा चुनिएगा जो गाड़ी का थोड़ा काम वाम करता है, वो समझ जाएगा। तो चलिए इंस्टॉल करते हैं और देखते हैं आवाज़ आ रहा है कि नहीं आ रहा है। इसका साउंड अभी देख रहे हैं। कोई भी साउंड नहीं है, कोई भी साउंड नहीं है।
ये जो साउंड आ रहा है इसका आ रहा है, यहाँ पर कोई साउंड नहीं है। मिशन सक्सेसफुल। सो अभी मैं निकल चुका हूँ। सो अभी मैं जा रहा हूँ ड्राइविंग स्कूल। मैं लाइसेंस बनाने के लिए दिया था, तो वहाँ पर मेरा जो लर्नर है वो आ चुका है, तो वही लेने के लिए मैं जा रहा हूँ। वो लेके मैं घर चला जाऊँगा। बहुत ज़ोर से बरसात आने वाला है, एकदम अंधेरा अंधेरा हो गया। देख रहे हैं ऊपर, देखिए। तो इसीलिए जल्दी जल्दी भगा रहा हूँ। एक बार बरसात उतर गया तो गया वहाँ पर 1 घंटा मेरे को खड़ा कर देगा। सो जो मैं लाइसेंस बनाने के लिए दिया था वो नॉर्दर्न ट्रेनिंग स्कूल है, ड्राइविंग स्कूल। सो चलिए जल्दी जल्दी लर्नर को लेते हैं और भाग जाते हैं जल्दी से। सो मैं आ गया, देखिए ये है। तो चलिए लर्नर लेते हैं, उसके बाद दिखाते हैं। सो लर्नर लेके मैं निकल गया। बरसात अभी शुरू हो गया है। सो जल्दी जल्दी चलिए घर भागते हैं। अभी मैं पहुंच गया बनूगुली में, यहाँ से थोड़ी ही दूर है। जैसे ही मैं घर में घुसा ज़बरदस्त से बारिश उतर गया, इसीलिए मैं भागते भागते आ रहा था। तो अच्छा ही हुआ मैं घर में घुस गया, नहीं तो मैं पूरा भीग जाता, मेरा कैमरा भीग जाता, गोप्रो, और मेरे पास वाटरप्रूफ बैग भी नहीं था। वैसे भी गोप्रो वाटरप्रूफ है, बट इसका जो यूलांजी का केस है इसके अंदर ये वाटरप्रूफ नहीं है, क्योंकि इसका माइक अडेप्टर जो यहाँ पर लगता है वहाँ से पानी चला जाता है। सो अच्छा ही हुआ मैं घर पे जल्दी जल्दी आ गया। सो आज का ब्लॉग को यहीं पर एंड करते हैं। आई होप आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा है। अच्छा लगा है तो लाइक करके जाइएगा, ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करके जाइएगा, और बेल जो आइकन है उसको दबा दीजिएगा। और बहुत सारे मैं वीडियो लाने वाला हूँ, उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाएगा। तो आज का वीडियो यहीं पर एंड करते हैं। चलिए, जय हिंद, वंदे मातरम, बाय।